सो हे नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू अ टेक डॉट। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, जब से Realme UI में मैंने अपने डिवाइस को अपडेट किया है, मुझे तब से एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है साउंड प्रॉब्लम की। जो साउंड इशू है, साउंड क्लैरिटी अच्छी देखने को नहीं मिलती, और भी कुछ साउंड की जो बिल्कुल वॉल्यूम में फुल करता हूं तो भी साउंड मुझे बहुत डीप देखने को मिलती है। अगर आप लोग भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। अगर आपने अपने डिवाइस को Realme UI में अपडेट कर लिया है या आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो चलिए फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आप देख रहे हैं टेक डॉट, और अगर आपने अभी तक अपने चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और इस वीडियो को एक लाइक करना ना। तो दोस्तों अब आपको सिंपली से क्या करना है, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी, जो है आपको मिलेगी डिजिटल डॉल्बी के नाम से। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है, और इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको गूगल का जो प्ले म्यूजिक है इसको भी इंस्टॉल कर लेना है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, कुछ यूट्यूब्स के बारे में वीडियोस मिल रही होंगी कि आपको जो साउंड प्रॉब्लम है वो आपकी म्यूजिक प्लेयर के जो इक्वलाइजर है वहां से ही आप जो है उसको यूज करके अपनी साउंड को इंक्रीज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, मैंने भी ट्राई किया बट मेरी साउंड इंक्रीज नहीं हुई। अब फ्रेंड्स आपको अपना गूगल प्ले म्यूजिक ओपन करना है, और ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप मेरी जो साउंड है इसको देखें, अभी मुझे कैसी साउंड देखने को मिल रही है। दोस्तों आपको कुछ इस टाइप की साउंड देखने को मिलेगी। अब मैं प्ले म्यूजिक ओपन करूं और चलते हैं इसकी सेटिंग में। आप लोगों को जाना है और जाना है नीचे इक्वलाइजर के ऑप्शन में। बट यहां पर आपको जो इक्वलाइजर मिलता है वो डिजिटल डॉल्बी का है, और आप लोगों को पता है डॉल्बी के जो भी आपको मोड्स मैजिक्स के देखने को मिलते हैं वो बहुत ही अच्छे हैं और अच्छे तरीके से काम करते हैं और पावरफुल आप लोगों को देखने को मिलते हैं। अब यहां पर आपको सबसे पहले इसको ऑन कर देना है, तो मेरा तो ऑन है। और आपको जो भी इक्वलाइजर डिजिटल डॉल्बी का आप लोगों को अच्छा लगे, आप लोग इसको अपने हिसाब से यहां पर सेट कर सकते हो। तो मुझे तो यहां पर चाहिए डॉल्बी बूस्टर, और करते हैं ओके। और ये जो है आपके सिर्फ हेडफोन्स के ऊपर काम करेगी। आप इनको यूज करके अपने हेडफोन की जो ऑडियो क्वालिटी है उसको भी बूस्ट करके इंप्रूव कर सकते हो। और अब मैंने इसको लगा दिया। अब अगर आप लोग मेरे देखें जो साउंड क्वालिटी है, सो फ्रेंड्स आपको कुछ इस टाइप की साउंड क्वालिटी देखने को मिलती है। बट फ्रेंड्स मुझे पता है आपको साउंड जो है वो उतनी अच्छी देखने को नहीं मिली होगी। आप लोग एक बार ट्राई कर लेना, तभी आपको अच्छे से अपने डिवाइसेस की साउंड का पता भी चल जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स वीडियो में उतनी साउंड अच्छी आपको देखने को नहीं मिली होगी। अगर आप लोग ट्राई करोगे तभी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर फिर भी आप लोगों को वीडियो अच्छी ना लगे तो भाई डिसलाइक करके चले जाना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।